Friends, today we topic do read the topic uneven heating of land and water। मतलब धरती और पानी में जो uneven heating होती है वो कैसे होता है। You have read about the सी ब्रिज एंड लैंड ब्रिज। अब हमने चैप्टर नंबर 4 में सी ब्रिज और लैंड ब्रिज के बारे में पढ़ा था। इन समर में क्या होता है, नियर द इक्वेटर द अर्थ द लैंड वार्म अप फास्टर। इक्वेटर के नज़दीक जो धरती है वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है, जल्दी गर्म होती है। और मोस्ट ऑफ द टाइम द टेम्परेचर ऑफ द लैंड इज़ हायर देन दैट ऑफ वाटर इन द ओशन। और बहुत ज़्यादा टाइम उस जगह का जो टेम्परेचर है ओशंस के मुकाबले ज़्यादा गर्म रहता है। ठीक है। द एयर ओवर द लैंड गेट हीट। तो धरती के ऊपर जो हवा है वो क्या हो जाएगी, गर्म हो जाएगी। एंड राइज अप, क्योंकि गर्म हवा ऊपर उठती है तो वो ऊपर जाएगी, राइज अप हो जाएगी। दिस कोज द विंड टू फ्लो फ्रॉम द ओशंस टूवर्ड द लैंड। इस कारण से जो हवा है वो कहाँ जाएगी, ओशियन से धरती की तरफ क्या हवा जाएगी। दीज आर मानसून विंड। इस हवा को हम क्या बोलते हैं, मानसून विंड्स। हाँ जी स्टूडेंट्स, कैसे पता लगा मानसून विंड्स क्या होती है कि जो हमारी इक्वेटर है, कि मतलब हमारी जो इक्वेटर के अकॉर्डिंग जहाँ पे हमारी जो लैंड है, ठीक है, वो लैंड का जो टेम्परेचर है वो टेम्परेचर क्या रहता है, हाई होता है। ठीक है। यहाँ पे जो हवा है, इस लैंड के ऊपर की जो हवा है, यहाँ पे हम लिखते हैं जैसे ये लैंड है, लैंड के ऊपर की जो हवा है वो गर्म होती है, गर्म होकर हवा क्या हो जाएगी, ऊपर जाएगी। तो यहाँ पे अगर कोई ओशियन है, ओशन की जो कूल एयर है, जो कूल एयर है वो क्या जाएगी, इस तरफ आएगी। मतलब गर्म हवा ऊपर उठ के ऊपर जाएगी और ठंडी हवा इसकी जगह ले जाएगी। तो इस तरह एक साइकिल बन जाता है, ये ऊपर जाती है, ये नीचे जाती है। और इस तरह से जो वेव्स है वो कहाँ जाती है, ओशियन से जो हवा है, ओशियंस टू लैंड, समुंदर से धरती की तरफ क्या जाती है, हवा जाती है। और इसको हम क्या बोलते हैं, मॉनसून विंड्स। ओके। हाँ जी स्टूडेंट्स, द वर्ड मानसून इज डिराइव्ड फ्रॉम द अरेबिक वर्ड मौसम विच मीन सीजन। जो मानसून वर्ड है वो कहाँ से आया है, मौसम से आया है, जिसका क्या मीनिंग है, सीजन। इन विंटर द डायरेक्शन ऑफ द विंड आल्सो फ्लो गेट रिवर्स। सर्दियों में क्या होता है, जो हवा की डायरेक्शन है वो उल्ट हो जाती है। इट फ्लोज फ्रॉम लैंड टू द ओशन। तो ये धरती से समुद्र की तरफ क्या चलती है। ठीक है। हम आप इस चीज़ को आप यहाँ से आप देख सकते हो। यहाँ पे देखो, अनइवन हीटिंग ऑफ लैंड स्पेशली द राजस्थान जनरेट मानसून विंड फ्रॉम साउथ वेस्ट डायरेक्शन इन समर। दिस विंड कैरी लॉट ऑफ वाटर फ्रॉम इंडियन ओशियन। ये देखो, ये क्या है, ये जो आपको एरो दिखा रहे हैं, ये वाला जो एरो है ये ऊपर जा रहा है। ये देखो, ये एरो क्या ऊपर जा रहा है, मतलब गर्म हवा ठंडी होके ऊपर जा रही है। और ये समुंदर से हवा जो आ रही है वो समुंदर से हवा इधर आ रही है। ठीक है। मतलब ये वाला जो एरो है, जैसे ये ऊपर जा रहा है, ये ऊपर जा रहा है, मतलब गर्म हवा ठंडी होके ऊपर, गर्म हवा ऊपर जाती है और ठंडी हवा इसकी क्या जगह ले लेती है। तो इससे क्या होता है कि जो हमारे समर में बहुत ज़्यादा बारिश होती है। तो अनइवन हीटिंग ऑफ लैंड एंड वाटर, अनइवन हीटिंग ऑफ लैंड एंड वाटर है, इसमें देखें जनरेट विंड्स फ्रॉम नॉर्थ ईस्ट कोल्डर लैंड। नॉर्थ ईस्ट कोल्डर लैंड है। द कोल्डर विंड्स कैरी लिटल वाटर, इसमें कम पानी होता है। ब्रिंग स्मॉल अमाउंट ऑफ रेन। तो यहाँ विंटर में क्या होती है, बहुत कम बारिश होती है। ये देखो, ये सारी विंड धरती यहाँ पे जा रही है, कुछ ऊपर जा रही है और बाकी मोस्टली क्या नीचे आ रही है। तो धरती, इसमें क्या होता है कि धरती की अनइवन हीटिंग के कारण यहाँ पे क्या होती है, बारिश होती है। स्टूडेंट्स, नाउ वी डू द टॉपिक थंडर स्टॉर्म्स एंड साइक्लोन्स। ये क्या होते हैं, थंडर स्टॉर्म डेवलप इन हॉट ह्यूमर ट्रॉपिकल एरियाज लाइक इंडिया वेरी फ्रिक्वेंटली। जो थंडर स्टॉर्म है वो हॉट, गर्म और हुमस, जैसे कहते हैं जिसमें हवा में नमी ज़्यादा होती है, ट्रॉपिकल एरिया जैसे इंडिया, वहाँ पे बहुत जल्दी आते हैं। द राइजिंग टेम्परेचर प्रोड्यूस स्ट्रॉन्ग अपवर्ड राइजिंग विंड। जो राइजिंग टेम्परेचर है, मतलब अगर बहुत ज़्यादा गर्म टेम्परेचर है, बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर है, तो उससे क्या होती है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग अपवर्ड राइजिंग विंड्स, ऊपर को उठती हुई बहुत तेज शक्तिशाली जो हवा है वो ऊपर की तरफ उठती है।
दीज विंड्स कैरी वाटर ड्रॉपलेट्स अपवर्ड, इससे ये जो हवा होती है अपने साथ जो पानी की बूंदें हैं उसको भी ऊपर लेके जाती है। वेयर दे फ्रीज, जहाँ पे जाके जम जाती है, एंड फॉल डाउन अगेन, तो दोबारा बारिश की फॉर्म में नीचे गिर जाती है। द स्विफ्ट मूवमेंट ऑफ फॉलिंग वाटर ड्रॉपलेट्स अलॉन्ग विद द राइजिंग एयर क्रिएट लाइटनिंग एंड साउंड, जो पानी की बूंदें की है जब नीचे गिरती है, ठीक है, हवा के साथ, मतलब गर्म हवा के साथ जो पानी की बूंदें नीचे गिरती है तो उसमें बहुत ज़्यादा रोशनी और साउंड, जैसे हम कहते हैं ना बिजली कड़कती है तो उसकी आवाज़, और बिजली भी कड़कती है और आवाज़ भी आती है। जैसे हमारे बारिश होने से पहले बिजली कड़कती है, आपने देखा होगा, ठीक है, और आवाज़ भी आती है। तो दिस इज़ द इवेंट वी कॉल ए थंडरस्टॉर्म, इस चीज़ को हम क्या बोलते हैं, थंडरस्टॉर्म बोलते हैं। तो आपने इस चीज़ों के हायर क्लासेस में भी पढ़ा होगा और देखा भी होगा। इफ़ ए स्टॉर्म इज अकम्पेन्ड बाय लाइटनिंग, अगर किसी स्टॉर्म में, किसी तूफान में बिजली चमकती है तो वी कैन फॉलोइंग प्रिकॉशन, तो हमें कौन कौन से प्रिकॉशंस यूज़ करनी चाहिए। डू नॉट टेक शेल्टर अंडर आइसोलेटेड ट्री, किसी भी एक वृक्ष के नीचे शेल्टर अंडर आइसोलेटेड ट्री, मतलब एक वृक्ष के नीचे आपको खड़े नहीं रहना चाहिए। इफ़ यू आर इन फॉरेस्ट टेक शेल्टर अंडर ए स्मॉल ट्री, अगर आप जंगल में तो आप छोटे वृक्ष के नीचे आपको खड़े होना चाहिए। डू नॉट लाई ऑन द ग्राउंड, आपको जो है ग्राउंड की तरफ नहीं जाना चाहिए, ठीक है। डू नॉट टेक शेल्टर अंडर एन अम्ब्रेला विद ए मेटालिक एंड, आपको जो शेल्टर है मतलब अम्ब्रेला के नीचे शेल्टर खड़े होना नहीं चाहिए विद मेटालिक एंड, जिस अम्ब्रेला का एंड के मेटल का बना हो, ठीक है। डू नॉट सिट अंडर ए नियर ए विंडो, विंडो के नज़दीक नहीं बैठना चाहिए। ओपन गैरेज स्टोरेज शेड मेटल शेड आर नॉट सेफ टू टेक शेल्टर, मतलब जो खुले जो गैराज होते हैं और स्टोरेज शेड है या मेटल के शेड है वो सेफ जगह नहीं होती शेल्टर लेने के लिए, ठीक है। ए कार और बस इज सेफ प्लेस टू टेक शेल्टर, कार या फिर बस है वो सेफ जगह शेल्टर लेने के लिए। इफ़ यू आर इन वाटर, अगर आप पानी में हो, गेट आउट एंड गो इनसाइड ए बिल्डिंग, तो पानी से बाहर आ जाओ और किसी बिल्डिंग में चले जाओ। तो हमें ऐसे प्रिकॉशन यूज़ करनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद है हाउ ए थंडरस्टॉर्म बिकम ए साइक्लोन, एक थंडरस्टॉर्म साइक्लोन कैसे बन जाता है। यू नो दैट वाटर रिक्वायर हीट व्हेन इट चेंजेस फ्रॉम लिक्विड टू वाटर स्टेट, अगर आपको पता है कि जब वाटर को गर्मी चाहिए, ठीक है, हीट चाहिए जब उसने लिक्विड से वेपर स्टेट में जाना है, ठीक है। जब हम घर में देखते हैं, जब हम पानी को बॉयल करते हैं तो बॉयल अगर हम उसको हीट देते हैं तभी वो बॉयल होता है ना, ठीक है। डज द वाटर गिव बैक हीट व्हेन वेपर कंडेंस इनटू लिक्विड, मतलब जो वाटर है वो दोबारा से हमें जो हीट है वो वापस कर देता है जब वो कंडेंस होता है, मतलब ठंडे कंडेंस होता है। कैन यू रिकॉल, आप कोई ऐसे एक्सपीरियंस के बारे में जानते हो, ठीक है। तो इसमें अब हम पढ़ेंगे बिफोर क्लाउड बिफोर फॉर्मेशन, बादल बनने से पहले क्या होता है, वाटर टेक्स अप हीट फ्रॉम द एटमॉस्फेयर, जो वाटर है हवा में एटमॉस्फेयर में से क्या ले लेता है, हीट लेता है टू चेंज इनटू वाटर, तो ताकि उसे वेपर में चेंज हो सके। व्हेन वाटर वेपर चेंजेस बैक टू लिक्विड फॉर्म एज रेन ड्रॉप, जब वाटर वेपर दोबारा क्या होते हैं, लिक्विड में चेंज होते हैं रेन ड्रॉप की फॉर्म में। दिस हीट इज रिलीज टू द एटमॉस्फेयर, वे इसी गर्मी को एटमॉस्फेयर में दोबारा क्या कर देते हैं, रिलीज कर देते हैं। द हीट रिलीज टू द एटमॉस्फेयर वार्म द एयर अराउंड, जो हवा वो एटमॉस्फेयर में छोड़ते हैं, गर्मी जो हवा में एटमॉस्फेयर में छोड़ते हैं वो आसपास की हवा को क्या कर देती है, गर्म कर देती है। द एयर टेंड टू राइज, वो गर्म हवा ऊपर को उठती है, एंड कॉज ए ड्रॉप इन प्रेशर, उसकी वजह से उस जगह का जो प्रेशर है वो कम हो जाता है। मोर एयर रशेज टू द सेंटर ऑफ द स्टॉर्म, बहुत ज़्यादा जो हवा है उस स्टॉर्म के सेंटर तक की तरफ बढ़ती है। दिस साइकिल इज प्रिपेयर, उससे क्या बन जाता है, एक साइकिल इज रिपीट हो जाता है, ठीक है। द चेन ऑफ इवेंट विद द फॉर्मेशन ऑफ वेरी लो प्रेशर सिस्टम विद वेरी हाई स्पीड विंड रिवॉल्विंग अराउंड, जब ये चीज़ चेन होती है, मतलब एक के बाद दूसरी, दूसरे के बाद तीसरी चेन लगातार चलती रहती है, तो उससे क्या हो जाता है कि वेरी लो प्रेशर का सिस्टम बन जाता है और उसमें जो हवा की स्पीड है वो बहुत ज़्यादा क्या हो जाता है, हाई हो जाती है। तो इट इज़ द वेदर कंडीशन दैट वी कॉल्ड, इस वेदर की कंडीशन हमको क्या बोलते हैं, साइक्लोन, चक्रवात बोलते हैं। फैक्टर्स लाइक विंड स्पीड, विंड डायरेक्शन, टेम्परेचर एंड ह्यूमिडिटी कंट्रीब्यूट इन द साइक्लोन, मतलब जो विंड की स्पीड है, विंड की डायरेक्शन है, टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी है, इस साइक्लोन को बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं।